यह एक रूसी कहानी है। इवान शर्वाइकाफ एक सुहानी शाम को थिएटर में ओपेरा देखने के लिए गया था। वह बहुत खुश था, लेकिन अचानक मिजाज बदला और उसे छींक आ गई। छींक आना आम बात है, यह एक प्राकृतिक गतिविधि है। उसने आसपास देखा कि किसी को उसकी वजह से कोई असुविधा तो नहीं हुई। उसने पाया कि सामने बैठे एक वृद्ध ने अपने दस्तानों से अपनी गंजी खोपड़ी व गर्दन को पोंछा। वह व्यक्ति परिवहन विभाग से जनरल ब्रिजलाफ था। शर्वाइकाफ को शर्मिंदगी महसूस हुई। उसने जनरल से उस दिन कई बार माफी मांगी, पर शर्वाइकाफ संतुष्ट नहीं था। उसे बार बार यही लग रहा था कि जनरल ने उसे माफ नहीं किया। उसने यह बात उसकी पत्नी को बताई। अगले दिन वह जनरल के ऑफिस गया। जनरल के यहाँ कोई फंक्शन था। कार्य समाप्त करने के बाद जनरल जब शर्वाइकाफ से मिला तो फिर वह पश्चाताप करने लगा। जनरल ने डरावना चेहरा बनाकर निराशाजनक उत्तर दिया। शर्वाइकाफ अपने मन में स्वयं को अपराधी महसूस कर रहा था। वह घर में सोचता रहा कि वह अगले दिन फिर माफी मांगेगा। अगले दिन जब वह जनरल से मिला तो जनरल ने उसे गरजते हुए बाहर निकाल दिया। शर्वाइकाफ का दिल अंदर से टूट गया था। घर आकर सोफे पर बैठकर वह सोचता रहा और अंत में चल बसा।